किसी छोटे से गांव में अर्जुन नाम का एक लड़का रहता था। उसकी दुनिया सीमित थी, टूटी फूटी झोपड़ी, गरीब परिवार और बड़े बड़े सपने। बचपन से ही लोग उसे ताना मारते थे कि तू कुछ नहीं कर सकता, तेरी औकात नहीं है। मगर अर्जुन एक चीज कभी नहीं छोड़ी, मेहनत और खामोशी। स्कूल के बाद वो खेतों में काम करता, फिर रात में पढ़ाई। जबकि उसके दोस्त मोबाइल पर गेम खेलते या गांव की गल्लियों में आवारा घूमते, अर्जुन ने किताबों से दोस्ती कर ली थी। उसके पास न अच्छे कपड़े थे, न अच्छा माहौल, मगर सपने थे जो उसे हर रोज जगाते थे। अर्जुन ने कभी फेसबुक पर स्टेटस नहीं डाला कि हार्ड वर्क इन प्रोग्रेस। उसने कभी ये नहीं कहा कक मैं बहुत बिजी हूं। उसने बस दिन रात मेहनत की, बिना किसी शोर शराबे के। 3 साल बाद, जब गांव के लड़के अभी भी वही जिंदगी जी थे, अर्जुन ने एक कड़ी परीक्षा पास कर ली, एक सरकारी नौकरी जिसके लिए शहर के हजारों लोग भी तरसते थे। गांव के लोग हैरान रह गए। कल तक जिस लड़के को औकात वाला नहीं समझा जाता था, आज उसकी सफलता की गूंज पूरे गांव में सुनाई दे रही थी। लोग अब कहते, अर्जुन का बेटा तुमने तो कमाल कर गया। और अर्जुन बस मुस्कुराता था। उसके कानों में गूंजती वही लाइन, मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता खुद शोर मचा दे। सीख, आज के दौर में लोग जल्दी शो ऑफ करना चाहते हैं। मेहनत से ज्यादा वो इंस्टाग्राम पर पोस्ट डालना पसंद करते हैं। लेकिन असली सफलता उन लोगों की होती है जो शांति अपने सपने पूरे करने में लगे रहते हैं, बिना कहे, बिना थके।